नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल गैजेट किंग में। और मेरा नाम मुकेश है और आज हम पबजी खेलेंगे। चलिए देखते हैं। और चलिए देखते हैं और कौन है आगे। आगे तो कोई दिख नहीं रहा अभी। कोई ना छुपा होगा, कोई ना कोई तो होगा ही। देखते हैं और कौन कौन है। एक जन को हम मार दिए वहाँ पे। इसका सामान ले लेते हैं। मिनी 14। अरे DP-28 का गोली चाहिए। DP-28 का गोली। अब किसी को मार के गोली लेना पड़ेगा। तब तक पी लेते हैं, एनर्जी बढ़ा लेते हैं। और थोड़ा एनर्जी ड्रिंक ले लेते हैं। पीछे से कोई आ नहीं रहा है। पीछे सब तक तो कोई यहीं पे रहते हैं। उधर से कोई दौड़ के आएगा तो फिर उसको मार दिया जाएगा। जूम करके तो कोई है नहीं। इधर उधर देख लेते हैं। चलिए आगे जाते हैं। हाँ, वहाँ ड्रॉप गिरा है, वहीं जाते हैं। वहीं पे लोग होंगे। और इधर उधर कोई है नहीं। चलिए ड्रॉप के पास ही जाते हैं, कोई ना कोई मिलेगा ही। मार देंगे उनको। और ड्रॉप के पास अब मिलेगा लोग। अब लोग आएंगे। अब हाँ, गोली चल रहा है, गोली चलने का आवाज़ है। सीधा ड्रॉप के पास जूम करके देख लेते हैं कोई है कि नहीं। ड्रॉप के पास गोली चल रहा है, दोनों मारपीट कर रहे हैं। चलिए वहीं पे जाते हैं, दोनों को मार देते हैं। कोई है आगे। आगे तो कोई दिख नहीं रहा। कोई दिख नहीं रहा। अरे आओ भाई, कोई। सब डर के छुप के बैठे हुए हैं क्या? चलिए देखते हैं, आगे का इंतजार करते हैं। कोई आ रहा। हाँ, तो कोई आ रहा। थोड़ा इधर मूव करते हैं। पेड़ पास आते हैं, मारेंगे उसको। गया। 10 किल हो गया अब तक। और 3 जन बाकी है। 3 जन को मारना पड़ेगा ढूंढ के। कहाँ छुपा हुआ? आगे गोली चलाया। अरे DP-28 का भी गोली ख़त्म हो गया है। मार के लेना पड़ेगा दूसरा बंदूक। गोली देना पड़ेगा। मिनी से ही काम चलाते तब तक। जूम करके देखते हैं कहाँ आगे था कोई। आगे था। कोई दिख नहीं रहा। चलिए यहाँ से गोली लेते हैं। DP-28 का गोली मिल जाए तो अच्छा है। अरे नहीं है DP-28 का गोली। चलिए तो ये अच्छा बंदूक है, यहाँ इसको ले लेते हैं। M249, इसी से काम हो जाएगा। चलिए रिलोड हो गया आमू। देखते हैं, खोजते हैं कहाँ है लोग। कोई दिख तो नहीं रहा है। अरे कहाँ छुप के बैठा हुआ सब। 6x लगा देते हैं इसमें। बेकार से पड़ा हुआ है, सबको फेंक देते हैं। चलिए बैग थोड़ा भरा हुआ, खाली कर देते हैं बैग। अभी खाली नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या टाइम पास करते हैं। कोई आ नहीं रहा तो क्या करें। कोई आएगा तो मारेंगे। कहाँ तो खोजते हैं तब तक। कहाँ है लोग? अरे आओ भाई, कोई छुपा। अच्छा, सब छुप के बैठा हुआ। कहाँ? एक जन कहाँ छुप के बैठा हुआ है दुबक के। आओ।
अरे बम खत्म हो गया मेरे पास, नहीं तो बम फेंकते। एक ही बचा अभी तक बम। चलिए खोजते हैं कहाँ है, मिल ही जाएगा। कहाँ है कहाँ है कहाँ है, खोजो। अच्छा गोली चलाया गोली चलाया। मरा नहीं है मर गया। चलिए चिकन डिनर हो गया आज का, और रिजल्ट का इंतज़ार करते हैं। गो रिजल्ट। और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, जल्दी से लाइक कर दीजिए। और अगर आपने इसमें तो सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए। हम ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे वीडियो को देखने के लिए। और रिजल्ट का इंतजार, रिजल्ट। चलिए रिजल्ट देखते हैं। रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा है, 11 प्लेयर को हमने मार दिया है। और चलिए मिलते हैं बाद में।